हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपकी सिमर और स्वागत है आप सबका मेरे चैनल किड्स लर्निंग विद सिमर में। आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि सी लेटर का साउंड कब स होता है और कब हम उसे क साउंड के साथ पढ़ते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सी लेटर के साथ जब भी लेटर ई या लेटर आई या लेटर वाई का यूज़ होता है तब हम सी की साउंड को स पढ़ते हैं। जैसे फर्स्ट वर्ड है हमारा साइकिल। आप इसमें देखेंगे सी के साथ वाई का यूज़ हुआ है और हमने सी की साउंड को स पढ़ा है। उसी तरीके से जूसी, सी के साथ वाई का यूज़ हुआ है तो सी की साउंड क्या बन गई? स। जूसी, मर्सी। नेक्स्ट है हमारा स्पाइस। यहाँ पर हमने सी लेटर के साथ यूज़ किया है लेटर ई और ई का यूज़ करते ही ऑटोमेटिकली सी की साउंड हो गई स। सेलिब्रेट, प्रिंसेस, सिटी। इस वर्ड में सी के साथ आई लेटर का यूज़ हुआ है और फिर से हमने सी की साउंड को स रीड किया है। मेडिसिन, सर्कस। ये कुछ एक एग्जाम्पल्स थे जिससे कि मैंने आपको ये समझाने की कोशिश की कि जब भी सी लेटर के साथ ई, आई या वाई का यूज़ होगा तो हमेशा सी की साउंड स होगी। उसी तरीके से अगर हम इन तीनों लेटर्स को छोड़कर जब भी सी के साथ कोई दूसरे लेटर को पढ़ते हैं तो ऑटोमेटिकली सी का साउंड जो है वो क हो जाता है। जैसे कैप, CAP, कैप। कंपेयर, कबर्ड। क्रो, कैरेट। कोकोनट, क्लोज। क्रीम, कूल, कल्चर। आपने देखा कि जैसे ही हमने सी को ई, आई या वाई के अलावा और दूसरे लेटर्स के साथ यूज़ किया जैसे ए, ओ, एल, आर, यू, तो हमने सी को क साउंड से रीड किया। तो आशा करती हूँ कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और अगर थोड़ी सी भी आपको इस वीडियो से हेल्प मिली होगी तो आप इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करेंगे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। थैंक यू। थैंक्स फॉर वॉचिंग।